फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि बच्चे को ही और शी का कंसेप्ट कैसे समझाएं। पहले बच्चे को मैन और गर्ल का क्लियर होता है, क्योंकि हर बच्चा सीखता है कि हु आर यू मैडम सिखाते हो, उसे आई एम अ गर्ल, आई एम अ बॉय। अब बच्चे को अगर पता है कि बॉय और मैन, अगर बच्चे को समझाइए कि बॉय है और यहाँ मैन है, तो वहाँ क्या आएगा? ही। गर्ल है या लेडी है, मतलब आपके मम्मा का एग्जांपल ले लीजिए, आपकी मम्मा है या आप खुद हो तो क्या लगेगा? शी। अगर पापा हैं या आपके ब्रदर हैं तो लगेगा ही। अब ये कुछ एग्जांपल्स हैं, पहले बच्चे को ऐसे समझा दिया, कंसेप्ट क्लियर करा दो, उसके कुछ एग्जांपल दे दीजिए, उसके ब्रदर की ले लीजिए, उसके अंकल की ले लीजिए, उसके कज़न्स की ले लीजिए, नाम ले लेके। जैसे उसकी कोई कज़न का नाम है सीमा, उसको भी चलिए शी, ही आएगा सीमा के लिए कि शी। फिर उसके बाद आइए सेंटेंसेस पर। अब देखिए, इसे चाहिए ही और शी। डैश इज़ अमित। अब अमित एक बॉय है तो उसके लिए क्या यूज़ होएगा? ही। और एक सीमा, सीमा एक लड़की है तो उसके लिए क्या होएगा? यीज। अब मैं आपको लाइव एग्जांपल एक बच्चे के साथ समझाऊंगी। हेलो विरोनिका, हेलो विरोनिका।